अस्सलामुअलैकुम गाइस, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा, आज हमने अपनी करवाई है हार्वेस्टिंग। तो हम ये आपको पीछे नज़र भी आ रही होगी, हार्वेस्ट चल रही है। और ये अभी धान येलो नहीं हुआ पूरा, लेकिन ये जो इसमें चावल है वो येलो हो गया है और इसका जो पौधा है बाकी वो ग्रीन है। और ये देखो अंकल क्या कर रहे हैं, शायद ये मूंजी चेक कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं, मुझे नहीं पता इस बात का।